Assalamualaikum students, welcome to the class 7. In our previous class we studied about air and discussed some of its properties. और हमने देखा था मानसून विंड्स क्या होती हैं. So today we'll read about thunderstorms. तो जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं, लाइटनिंग, थंडरस्टॉर्म, ये चीज़ आपने बहुत बार कॉमनली ऑब्जर्व करी होगी. पर ये जो पूरा थंडरस्टॉर्म का फिनोमेना है, ये होता कैसे है, ये हम आज पढ़ेंगे. तो आपको पता है कि अगर मैं बात करूं ज़मीन की, तो एयर जो ज़मीन के ऊपर उठती है वो वार्म होती है, गर्म होती है. तो वो राइज करती है, ऊपर चली जाती है. अब जैसे ही एयर वहाँ से राइज करेगा तो वहाँ क्या क्रिएट होगा? लो प्रेशर. एयर का जो दबाव है वो कम होगा. अब ये जो एयर राइज कर रही है ऊपर जाकर, ये क्या करेगी? ये एयर राइज करने के बाद अगर ये एयर पानी थोड़ा सा मॉइस्चर कैरी कर रही है तो क्या होगा? वो वाटर कंडेंस हो जाएगा, क्योंकि ऊपर का एरिया का जो टेम्परेचर है तो वो तो लो होगा. एट हायर ऑल्टीट्यूड टेम्परेचर जो है दैट विल बी लो, एंड और ऐसे ही कंडेंसेशन की वजह से हीट या एनर्जी रिलीज होगी. तो कंडेंसेशन से जो आपके पास बनेगी वो तो होंगे क्लाउड्स. और उसके बाद ये क्लाउड्स जो हैं ये वार्म क्यों होंगे? बिकॉज ऑफ कंडेंसेशन, ड्यू टू विच हीट गेट्स रिलीज्ड. अब ये कंडेंसेशन की ही वजह से वहाँ पे जो हीट है वो रिलीज हो जाएगी और ये क्लाउड्स वार्म होंगे. और इसकी ही वजह से जो एयर है, एयर के कॉलम्स का जो प्रेशर है वो फिर से कम होगा. तो आपके क्लाउड्स क्या करेंगे? राइज करेंगे. एक टाइम के बाद क्या होगा? प्रेसिपिटेशन मीन्स के क्लाउड्स बहुत हैवी हो जाएंगे एंड इट विल रेन, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं. तो जैसा कि आप इस वीडियो में दिखा रही हूँ मैं आपको, कि देख सकते हैं आप कि जब प्रेसिपिटेशन होगी यानी क्लाउड्स बहुत हैवी हो जाएंगे, तब ये बरसेंगे इन द फॉर्म ऑफ रेन. एंड व्हेन दिस रेन इज अकम्पनीड बाय विंड्स, स्पेशली हाई स्पीड विंड्स, सो इसी को हम क्या बोलते हैं? थंडरस्टॉर्म या स्टॉर्म. सो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा कि एक्चुअली में थंडरस्टॉर्म कैसे अराइज करता है, प्रेशर क्यों कम होता है नीचे. सो अगेन आगे भी हम कंटिन्यू करते हैं. जो एयर आप एक वीडियो में देख सकते हैं, जो एयर एट टॉप ऑफ द कॉलम है वो कूल हो जाएगी. और उसके बाद क्या होगा? प्रेशर जो है वो हाई हो जाएगा. सो जब प्रेशर हाई हो जाएगा तो एयर किस तरफ मूव करेगी? डाउनवर्ड्स. तो अपवर्ड कौन सी एयर मूव कर रही है? वार्म एयर. और जो डाउनवर्ड कौन सी एयर मूव कर रही है? कोल्ड एयर. यानी नीचे की ओर ठंडी हवा और ऊपर की ओर वार्म एयर राइज करेगी. तो क्लाउड से बारिश हुई, बारिश होने की वजह से टेम्परेचर जो है लो हो जाएगा, एयर कूल हो गई, प्रेशर बढ़ जाएगा. क्योंकि हमें पता है वार्म एयर का प्रेशर तो क्या होता है, इसकी वजह से प्रेशर कम होता है. कूल एयर की वजह से प्रेशर बढ़ जाएगी. और जैसे ही प्रेशर हाई हुआ तो कूल एयर कहाँ फ्लो करेगी? डाउनवर्ड्स. क्योंकि प्रेशर हाई है तो वो डाउनवर्ड्स फ्लो करेगी. तो ये अपवर्ड और डाउनवर्ड मूवमेंट की ही वजह से आता है थंडरस्टॉर्म. तो अपवर्ड तो एयर मूव करती है बिकॉज वो वार्म होती है, बट जो कोल्ड एयर डाउनवर्ड की ओर मूव करेगी अलॉन्ग विद रेन्स, तो इसको हम बोलते हैं थंडरस्टॉर्म. सो आई होप आपको ये वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे ये थंडरस्टॉर्म क्रिएट हो रहा है. आपकी समझ में आ गया होगा कि अपवर्ड मूवमेंट ऑफ hot air and downward movement of cold air leads to stormy winds accompanied by heavy rains, lightning and thunder. So this is a very important point जो हमें पता होना चाहिए कि जो रेन्स के साथ डाउनवर्ड मूवमेंट ऑफ कोल्ड विंड होता है उसको हम थंडरस्टॉर्म बोलते हैं. सो अब हम आएंगे साइक्लोन की तरफ. तो साइक्लोन आई एम श्योर आपने सुना होगा अबाउट इट कि ये क्या होता है. बेसिकली साइक्लोन जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं इमेज में कि किसके ऊपर डेवलप होता है ये साइक्लोन. साइक्लोन इज ऑलवेज डेवलप्ड और सी, ये हमेशा सी के ऊपर डेवलप होता है. सो ये चीज़ हमें सबसे पहले याद रखनी है. अब साइक्लोन होता क्या है? गोल गोल जो है मूवमेंट होती है पानी की, आप इस इमेज में भी देख सकते हैं. ये जो बीच वाला पार्ट है इसको हम क्या बोलते हैं? आई ऑफ द साइक्लोन. और ये जो एरिया होता है यहाँ लो प्रेशर होता है. क्यों? क्योंकि बिकॉज क्या होगा? इन द डे टाइम द एयर विल बिकम लाइट.
अब एयर लाइट होने की वजह से इट विल राइज, एंड व्हेन इट राइजेस तो क्या क्रिएट होगा? लो प्रेशर। लो प्रेशर वाला वो जो सेंट्रल रीजन, और इसी को हम बोलते हैं आई ऑफ द साइक्लोन। ये जो लो प्रेशर वाला ये जो बीच वाला हिस्सा होता है ना, जैसा कि आप इमेज पे देख सकते हैं, तो इसी को हम बोलते हैं आई ऑफ द साइक्लोन। सो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, जो लो प्रेशर सेंट्रल रीजन में होता है, इसी को हम स्टॉर्म सेंटर बोलते हैं, जिसके आसपास क्या चल रहा होता है? हाई स्पीड विंड्स। उसके अलावा साइक्लोन्स कहाँ होते हैं? ट्रॉपिकल सीज में, ट्रॉपिकल सीज में होते हैं। सो हम ये ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि ट्रॉपिकल सीज में जो है वार्म एयर होता है, इसीलिए लो प्रेशर होता है, और कोल्ड एयर जो है वो उसकी जगह पे आ जाती है, एंड देयरफॉर इट फोर्सेस अप मोर ऑफ द हॉट एयर। सो दिस इज व्हाट हैपेंस व्हेन अ साइक्लोन कम्स। सेंटर वाला तो लो प्रेशर रीजन है, और वहां पर जो है कोल्ड एयर आके उसको सराउंड करती है, स्वर्ल करती है, और उसके आसपास और एयर जो मतलब उसके पास आसपास एयर क्रिएट होता है, दैट इज साइक्लोन। तभी आपको कुछ स्फेरिकल जैसा दिखता है जब भी आप साइक्लोन के बारे में सोचते हैं। सो अगेन आप ये देख सकते हैं कि ये साइक्लोन जो है ये क्या कर सकता है? ये हाई एनर्जी जो विंड्स हैं बहुत डैमेज कॉज कर सकती हैं टू लाइफ टाइम प्रॉपर्टी। सो आपको समझ में आ गया होगा कि ये साइक्लोन एक्चुअली में कैसे अराइज कर सकता है और कौन सा पार्ट आई ऑफ द साइक्लोन कहलाता है। होप इट इज क्लियर। So the rotation of the earth drags this air current around the region of low pressure और winds swirl around the center, जिसे कि हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अब साइक्लोन्स के दो अलग अलग नाम होते हैं, दो अलग अलग एरियाज में। हरिकेन जो है, हरिकेन इज द नेम गिवन टू साइक्लोन इन वेस्टर्न अटलांटिक एंड ईस्टर्न पैसिफिक, एंड टाइफून इज द नेम गिवन टू इट इन वेस्टर्न पैसिफिक। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ये हरिकेन्स और टाइफून्स और कुछ नहीं है, बट अलग अलग जो दो नाम है साइक्लोन्स के। जैसे कि आप मैं दिखाती हूँ आपको, इमेज में आप देख सकते हैं हरिकेन का स्ट्रक्चर बिल्कुल साइक्लोन की तरह है, स्वर्लिंग विंड्स है और बीच में आई है। सो आई होप दिस इज क्लियर।